दोस्तों इस बार Amazon का ग्रेट इंडियन फेस्टिवल सेल में स्मार्ट टीवी में तो काफी अच्छा खासा डिस्काउंट मिल ही रहा है, लेकिन दोस्तों आपको यहाँ पर साउंड बार पे भी आपको 45 से 50% का आपको डिस्काउंट आपको देखने को मिलेगा। वैसे दोस्तों आज मैं आपके लिए कुछ ऐसे साथ में बेस्ट साउंड बार लेके आ गया हूँ जिसकी स्पेसिफिकेशन काफी अच्छी है और साथ में दोस्तों ये साउंड बार के साथ आपको सब वूफर भी मिलेगा। कोई चीज मैं बताना चाहता हूँ कि कभी भी आप साउंड बार खरीदे तो आप साउंड बार के साथ साथ सब वूफर कनेक्टेड वाला खरीदे तो ज्यादा अच्छा आपको साउंड का एक्सपीरियंस आपको मिलेगा। चलिए दोस्तों, अगर आपको बेस्ट साउंड बार के बारे में जानना है तो आज के वीडियो के लिए काफी महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि मैं आपके लिए लेके आया हूं उस बेस्ट साउंड बार जो आप इस Amazon ग्रेट इंडियन फेस्टिवल सेल में खरीद सकते हैं और साथ ही अच्छे खासे इस डिस्काउंट पे प्राइस में ये अवेलेबल है। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और देखते हैं कि कौन से ऐसे बेस्ट साउंड बार है। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमन जायसवाल और आप देख रहे हैं आपका चैनल टेक 24/7। दोस्तों वीडियो की शुरुआत करने से पहले आपसे गुजारिश, अगर आप हमारे चैनल में नए आए हैं तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन दबा ना भूलें ताकि हर दिन हम टेक्नोलॉजी जुड़ी हुई नई नई वीडियो लेके आते रहते हैं, उसकी नोटिफिकेशन आपको पहले मिले। तो चलिए जान लेते हैं कुछ ऐसे बेस्ट 7 साउंड बार के बारे में जिसके स्पेसिफिकेशन काफी अच्छी है, इसके साथ साथ आपको अच्छा खासा आपको डिस्काउंट मिल रहा है इस Amazon ग्रेट इंडियन फेस्टिवल सेल में। दोस्तों पहला जो साउंड बार निकल के आता है वो है प्रोटोनिक्स प्योर साउंड 102 और इसकी चलिए कुछ स्पेसिफिकेशन जान लेते हैं। पहला आपको ये साउंड बार के साथ साथ आपको इसमें सबवूफर मिलता है, इसके अलावा आपको यहाँ पर रिमोट से भी आप इसको कंट्रोल कर पाएंगे। इसके अलावा दोस्तों ये 160 वॉट का यहाँ पर आपको आउटपुट मिलेगा। साथ ही दोस्तों इसकी जो कीमत एक्चुअल थी वो है 15,999 रुपए, लेकिन इसका डिस्काउंट प्राइस जो है दोस्तों अभी सेल में वो है 9,123 रुपए। और दोस्तों अगर आपके पास HDFC बैंक का अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड है तो 10% आपको और भी एडिशन यहाँ पर मिल जाता है। तो ये था दोस्तों हमारी लिस्ट में पहले नंबर पे। और दूसरे नंबर का जो साउंड निकल के आता है वो है बोट अवन साउंड बार, जो कि काफी दोस्तों लोगों ने इसका अच्छा रिव्यू भी दिया हुआ है और काफी अच्छा इसका परफॉर्मेंस भी है, क्योंकि इसमें मुझे मिल जाता है 120 वॉट का साउंड आउटपुट, साथ ही ये 2.1 चैनल वाला ये ब्लूटूथ सबवूफर इसमें मुझे मिलता है। इसके अलावा यहाँ पर दोस्तों मुझे जो प्राइस जो मिल रहा है, इसका पहला जो था वो 19,999 रुपए इसका प्राइस था, लेकिन यहाँ पर जो डील में जो प्राइस दोस्तों मिल रहा है वो बड़ा ही कमाल का है और यहाँ पर अच्छा खासा आपको डिस्काउंट यानी कि 14,000 का आपको यहाँ पर डिस्काउंट मिला है। और इसका जो एक्चुअल प्राइस है वो GST इंक्लूड करके वो करीब आपको मिलेगा यहाँ 5,998 रुपए। और आपके पास अगर HDFC का जो कार्ड है, डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड है, तो आपको और भी कुछ आपको डिस्काउंट यहाँ पर 10% मिल जाएगा। तो दोस्तों ये था हमारे लिस्ट पे दूसरे नंबर पे। और तीसरे नंबर का जो साउंड बार दोस्तों जो निकल के आ रहा है वो है इन्फिनिटी सोनिक B200 WL और इसकी चलिए कुछ स्पेसिफिकेशन जान लेते हैं। पहला दोस्तों यहाँ पर आपको साउंड बार के साथ साथ आपको यहाँ पर मिल जाता है सबवूफर और 160 वॉट का आपको यहाँ पर साउंड आउटपुट मिलता है। इसके अलावा इसकी जो एक्चुअल कीमत है वो है 17,999 रुपए, लेकिन अभी इसका जो डिस्काउंट में जो प्राइस है दोस्तों आपको ये 6,998 रुपए का प्राइस में आपको देखने को मिलेगा। तो दोस्तों आपने देखा कि ये जो 3 मैंने आपको अभी जो साउंड बार बताया इसमें काफी अच्छे खासे आपको डिस्काउंट यानी 50% से भी ज्यादा आपको यहाँ पर डिस्काउंट आपको देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों ये एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है ये Amazon ग्रेट इंडियन फेस्टिवल सेल में, अगर आपको कोई साउंड बार खरीदना है तो ये अपॉर्चुनिटी आप मिस ना करें। दोस्तों चौथे नंबर का साउंड बार निकल के आता है वो Zoook स्टूडियो वन और इसकी स्पेसिफिकेशन की बात करें तो ये 2.1 चैनल वाला मुझे साउंड बार मिलता है, साथ ही इसमें मुझे सबवूफर भी मेरे को मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर इसकी मैं कीमत के बारे में बात करूँ तो दोस्तों इसका एक्चुअल प्राइस था वो है 14,999 रुपए, लेकिन अभी जो डिस्काउंट में दोस्तों इसका जो प्राइस है वो है 5,999 रुपए। और अगर आपके पास HDFC का डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड है तो आपको और भी कुछ 10% आपको डिस्काउंट देखने को मिलेगा। तो और ये था हमारे लिस्ट में चौथे नंबर पे। और दोस्तों जितने मैं आपको साउंड बार बता रहा हूँ सभी का मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया, तो मान लीजिए अगर आपको बाद में कोई खरीदना भी है तो आप जाके डायरेक्टली उस लिंक पे आप क्लिक करके आप खरीद सकते हैं। साथ ही दोस्तों अगर मैं 5वें नंबर का साउंड बार के बारे में बात करूं तो वो है ब्लाउपुंक्ट का, और ब्लाउपुंक्ट का ये जो मॉडल नंबर है वो है SBW200 और इसके अगर मैं दोस्तों कुछ स्पेसिफिकेशन के बारे में बात करूं तो ये दोस्तों जो स्पीकर है वो आपको 2 अलग अलग वेरिएंट में आपको देखने को मिलेगा। पहला 120 वॉट का, दूसरा जो है वो 160 वॉट का। और इसका 160 वॉट का जो दोस्तों यहाँ पर जो साउंड बार है वो है करीब आपको 5,999 रुपए। तो और मेरे साथ दोस्तों ये ब्लाउपुंक्ट का भी ये साउंड बार है काफी अच्छा ऑप्शन मिला है, क्योंकि इसका जो एक्चुअल प्राइस था वो भी करीब आपको 15,000 के प्राइस में 14,999 यानी 15,000 के प्राइस में आपको ये अवेलेबल था, लेकिन यहाँ पर भी आपको अच्छा खासा आपको डिस्काउंट देखने को मिल रहा है। और अभी जो छठा नंबर का साउंड बार जो निकल के आ रहा है दोस्तों वो है बोट अवन बार 1700D
और इस साउंड बार में दोस्तों आपको 120 वॉट का आपको साउंड आउटपुट मिलता है। 2.1 चैनल वाला ये ब्लूटूथ साउंड बार है, साथ में आपको स्पीकर भी मिलता है। और जितने भी मैं आपको साउंड बार बता रहा हूँ दोस्तों, सभी के साथ आपको रिमोट भी आपको मिलेगा। और इसकी चलिए कुछ स्पेसिफिकेशन हमारे बात करते हैं। तो दोस्तों पहला तो आपको 2.1 चैनल वाला ये ब्लूटूथ साउंड बार मिलता है, साथ ही इसमें डॉल्बी ऑडियो आपको साउंड आउटपुट मिलता है। इसके अलावा यहाँ पर आपको सबवूफर तो मिलता ही है। और इस सबवूफर दोस्तों ये वायरलेस है, यहाँ पर आपको वायर्ड सबवूफर मिलता है ये बोट बार में। और इसकी कीमत दोस्तों एक्चुअली वो 19,999 रुपये, लेकिन डिस्काउंट के बाद ये आपको 7,999 रुपये मिलेगा। और इसको आपका डिस्काउंट आप ले सकते हैं 10% का अमेजोन, आप जो HDFC का अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड है तो। और ये था हमारे लिस्ट में दोस्तों छठे नंबर पे। और आखिरी जो साउंड बार निकल के आता है दोस्तों वो है Zebronics Zeb-JUKEBAR। और ये दोस्तों ये 80 वॉट का ये साउंड आउटपुट देने वाला ये साउंड बार है। इसमें भी आपको अच्छा खासा आपको डिस्काउंट मिल रहा है, यानी कि इसका जो एक्चुअल प्राइस था वो पहले था 11,899 रुपये, लेकिन अभी डिस्काउंट के बाद इसका जो प्राइस है वो है 4,499 रुपये। और इस साउंड बार में भी दोस्तों आपको साउंड बार के साथ साथ आपको सबवूफर मिल जाता है, साथ ही आप रिमोट से भी आप इसको कंट्रोल कर पाएंगे। तो ये थे दोस्तों कुछ ऐसे 7 बेस्ट साउंड बार जो अलग अलग प्राइस में यहाँ पर अवेलेबल है, और आप चेक कर सकते हैं। वैसे दोस्तों ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं है ये सारे साउंड बार, ये 6 से 7 हज़ार के प्राइस में आपको अच्छे डिस्काउंट वाले आपको यहाँ पर मिल रहे हैं, यानी कि जो 15,000 से 16,000 प्राइस वाले जो साउंड बार है वो आपको 6,000 7,000 में मिल रहा है। तो दोस्तों आप ये अपॉर्चुनिटी मिस ना करें, इनमें से ही कोई आपको बेस्ट साउंड बार जो आपको खरीद समझ में आ रहा है वो आप खरीद सकते हो। वैसे दोस्तों मुझे जो साउंड बार जो मुझे यहाँ पर जो 2 बेस्ट साउंड बार लगा जो मैं आपको बताता हूँ, पहला जो मुझे अच्छा लगा वो है यहाँ पर इन्फिनिटी का ये JBL सोनिक, और दूसरा जो है ये ब्लॉपुंक्ट। और ब्लॉपुंक्ट का दोस्तों मैं भी बहुत दिनों से इंतजार कर रहा था इस साउंड बार का, शायद मैं भी इस साउंड बार को मैं खरीदूंगा। वैसे दोस्तों आपको कौन सा साउंड बार इस सारे में आपको पसंद आया नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताइएगा। इसके अलावा अगर आपको और भी कुछ जानकारी चाहिए साउंड बार खरीदते वक्त या फिर अगर और कोई गैजेट खरीदते वक्त तो आप जरूर मुझे बताइएगा। और अगर आपके पास स्मार्ट टीवी है जिसमें आपको साउंड का एक्सपीरियंस अच्छा नहीं मिल रहा है तो दोस्तों साउंड बार लगाने के बाद आपको स्मार्ट टीवी में आपके थिएटर जैसा आपको एक्सपीरियंस आपको साउंड में सुनने को मिलेगा। तो बस दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही था, उम्मीद करता आपको पसंद आया होगा। और इस तरह का टेक्नोलॉजी जुड़ा हुआ नए वीडियो हर दिन लेके आते रहते हैं। और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों जल्दी जाकर सब्सक्राइब करिए, क्योंकि हर दिन हम टेक्नोलॉजी जुड़ी हुई नई वीडियो लेके आते रहते हैं, वो आप मिस ना करें। तो मिलता हूं दोस्तों आपको अगले वीडियो में। इस वीडियो को आखिर तक बने रहने के लिए और अपना प्यार बनाए रखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।